हे तुम दोनों जल्दी से उठो उठो, कुछ काम पड़ा हुआ है, उठो जल्दी उठो। ओ वाह, ये देखिए इन दोनों जा रहा है। और ये देखिए डंपर जेसीबी, चलो इन दोनों को यहाँ पर उठा देते। वाह बहुत ही बढ़िया, नाइस लग रहा है। हमारा जेसीबी अब खुदाई करने वाला है। चलो देखते हैं कैसा खुदाई करता है। और मिट्टी उठा लिया और क्या करेगा, डंपर का ऊपर दे दिया। वाह ये देखिए इसने तो कमाल कर दिया। नाइस, ओके तुम साइड हो जाओ। और तुम रेडी? हाँ हाँ मैं रेडी। चलो अब इसको लेके चलते, बहुत ही बढ़िया। और हमारे जैसे भी आएगा शायद, चलो इसको भी ले चलते। वाह कैप्टन अमेरिका जा रहा है और देखते क्या होता है आगे। बहुत ही बढ़िया। ओ नो ऐसा नहीं हो सकता। ओ नो इतना सारा पत्थर, और ये देखिए हमारा चक्का कैसे भिड़ा पत्थर पर। और तुम नीचे उतरो, कोशिश करो इसको हटाने के लिए। ओ नो हमारा कैप्टन अमेरिका भी आ रहा है और ये भी कोशिश कर रहा है। ओ नो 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 नो, ऐसा नहीं होगा, इन दोनों का शक्ति काम नहीं कर रहा है। चलो तुम साइड में हो जाओ, हमारा जैसे भी कुछ कर पाएगा शायद। चलो कैप्टन अमेरिका जेसीबी का ऊपर बैठ जाओ और चलो तुमको साइड में हटाते और हमारा जेसीबी ले आते। वाओ नो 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 नो, ये देखिए तुम लग जाओ, कोशिश करो, बहुत ही बढ़िया। नो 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 ऐसा नहीं हो सकता, तुम कोशिश करो, तुमसे होगा, तुम कोशिश करो। ओ नो, ओ नो नो नो, तुम नीचे उतरो, तुमसे नहीं होगा, नीचे उतरो, हमारा जैसे भी कुछ कर पाएगा शायद। चलो चले जाओ तुम यहाँ से। और चलो अब हमारा जेसीबी से कुछ खुदाई करते और यहाँ से पत्थर को हटाते। और ये देखिए वाह हमारा जेसीबी तो कर पा रहा है, बहुत ही बढ़िया। और ये देखिए बहुत ही बढ़िया काम किया जेसीबी ने, इसको हटा लिया। वाह बहुत ही मस्त लग रहा है। थोड़ा सा मिट्टी हटाओ और ये देखिए यहाँ पर गड्ढा हो गया। चलो हमारा डंपर ले आते और यहाँ पर थोड़ा सा मिट्टी डालते ताकि ये गड्ढा पहले की तरह हो जाए। वाह ये देखिए बहुत ही बढ़िया काम किया हमारा डंपर ने। चलो ओ वाह इतना मस्त रास्ता। और ये देखिए तो गाइस, आप सब वीडियो को लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो अगली वीडियो देखने के लिए।